अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज AL84 के 26वें एपिसोड में हम आ चुके हैं। मशीन हमारा बिल्कुल फाइनलाइज हो चुका है। कुछ हमारी लेबर की शॉर्टेज, कुछ बिजली की तंगी ने हमें तंग किया हुआ है। हमारे साथ वीडियो में मुकम्मल बने रहे, एंड पे आपको इंशाल्लाह मुकम्मल मशीन आज दिखा दी जाएगी। मशीन हमारा फाइनलाइज हो गया है। माइनर टचिंग हो रही है। माइनर जो इश्यूज़ थे उनको क्लियर किया जा रहा है। कस्टमर की रिक्वायरमेंट के ऊपर हमने एल्किस डाली हैं टूल सेट को। यहाँ पे फाइनल टचिंग पेंट हो रहे हैं। जो चीज़ें ख़राब हुई थी थोड़ी थोड़ी वो ठीक की जा रही हैं। यहाँ पे आप हमारी प्ले चेक कर सकते हैं व्हील के अंदर। और यहाँ पे मशीन बिल्कुल मुकम्मल है। हम कस्टमर के लिए ट्राई करने वाले थे, लेकिन लाइट चली गई और हमारा काम बीच में रह गया और प्रोग्राम वर गया। और अब कल के दिन में इंशाल्लाह हम इस मशीन की फ़ाइनल ट्राई करेंगे। इसकी चूड़ियाँ चेक करेंगे, इसकी लाइनमेंट चेक करेंगे, सब चीज़ें फ़ाइनल चेक करके कस्टमर को वीडियो कॉल पे चेक करवाई जाएंगी। क्योंकि कस्टमर लारकाना का है और वो यहाँ आना नहीं चाहता। दैन हम उसको इंशाल्लाह बिल्टी करवाएंगे और जल्द आपके साथ रिव्यू शेयर करेंगे। जज़ाकल्लाह।